बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर डूइंग वेल एंड टेकिंग यू विद योर क्लासेस रेगुलरली। दिस इज़ योर इंग्लिश टेक्स्ट क्लास। स्टूडेंट, एज यू नो दैट वी हैव स्टार्टेड यूनिट नंबर 5, हिस्टोरिकल एंड कल्चरल प्लेसेस ऑफ पाकिस्तान। अल्हम्दुलिल्लाह, वी हैव डन रीडिंग अलॉन्ग विद दिस एक्सप्लेनेशन, एंड अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव कम्प्लीटेड द बुक एक्सरसाइजेस। सो होपफुली यू ऑल हैव कम्प्लीटेड। आई एम गोइंग टू शो यू द एक्सरसाइजेस एंड यू कैन टैली द आंसर। Open page number 101 and there is exercise number 1, and in exercise number 2 you will have to write the correct answer in the answer column, as you can see here, and turn on the page. Exercise number 3, in this exercise you will have to fill the blanks, the words given in exercise number 2. ठीक है, जो आपके पास exercise number 2 में word list थी, आप उसके accordingly उसको use करते हुए ये blanks आपने fill की होंगी hopefully, and you can check your answer. Now moving towards exercise number 4, it is a table and you will have to put the information accordingly, and in the first column you will write the name of the site, then you will have to mention the province and district and the nearest main city mansion and distance from that main city. So hopefully you have done it. And in exercise number 5, it is also the blank one, in which you will have to when the city was first built and lasted. ओके, आपको सेंचुरीज इनकी लिखनी है, इनका ईयर लिखना है कि कब ये बिल्ट हुए थे और कब ये अबेंडेंड हो गए थे या डिस्ट्रॉय हो गए थे. सो इट वॉज एक्सरसाइज 5. आई एम शोइंग यू, यू कैन चेक द आंसर. मूविंग टूवर्ड्स एक्सरसाइज नंबर 6, इसमें भी आपके पास देयर वर सम 3 ब्लैंक्स वर गिवन हियर. फर्स्ट में आपको यू विल हैव टू मेंशन द नेम ऑफ द 2 साइट जिसके मीनिंग्स आपको पता है. इट वाज वन वाज टेक्सला एंड अदर वाज मोहनजोदड़ो. एंड द 3 रिलीजन बिफोर इस्लाम जो थे वो कौन कौन से थे, बुद्धिज़्म, हिंदुज़्म एंड ज़ोरोस्ट्रियन. एंड द अर्बनाइज साइट्स आपको लिखनी है वो कौन सी थी, 2 थी मेजर अर्बनाइज साइट्स जो थी, देवर मोहनजोदड़ो एंड रहमान देरी. Then exercise number 7, in exercise number 7 you will have to write the reason लिखना था आपको कि जो है of different city fell into the ruins for different reasons, जो किस भी वजह से ये cities जो है वो क्या हो गए थे, destroy हो गए थे, abandoned हो गए थे. So I have written here. Okay, you can check the answer. Okay student, what is for today? The today's task is to do word spinning of unit number 5. As you can see, I have written the 15 words on the board for your ease, along with its meaning and Urdu meanings. And the first word we have tried. ठीक है, tried ये जो words हैं, the first 10 words जो हैं आपकी book में exercise number 2 में भी given हैं, और वहाँ से भी you can get the meanings, English meanings मिल जाएंगे. Part of the speech I have written here and Urdu meanings. Okay, you can see here. First word we have tribe. Tribe is a verb and grew and developed. Phale phoolne ya phalna phoolna, whatever, because it is in past tense. So aapko jo hai wo kehte hain past mein hi uska jo hai wo meaning likhna hai. The second word we have abandoned. Abandoned, it's also a verb. And what does it mean? It means left over. Tar kya choda. Then the third word we have preserved. What is the third word? Preserved. This is also a verb. And the English meaning is keep in its original shape, and the Urdu meaning is mehfooz kiya. Okay, now come to the fourth word. The fourth word is urban settlement, and it's a noun phrase because it is comprised of 2 words, so that's why a noun phrase ho jayega. And what is the meaning of this phrase? City like places where people live. Aisi jagah hai jahan log jo hai wo rehte hain, yani shahri abadi kehte hain, या शहरी नौ आबादी कहते हैं, जो नई आबादियाँ होती हैं उनको कहते हैं. एंड देन वी हैव अ नेक्स्ट वर्ड प्री हिस्टोरिक. इट्स ऑल्सो इट इज़ एन एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव है. एंड बिफोर, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ प्री हिस्टोरिक? बिफोर द टाइम्स इन हिस्ट्री वॉज रिकॉर्डेड. हिस्ट्री वॉज रिकॉर्डेड, मैंने आपको बताया था कि हिस्ट्री लिखने से पहले जो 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 ईयर्स हैं उस पीरियड को हम क्या कहते हैं, प्री हिस्टोरिक कहते हैं, और उर्दू में इसको कहते हैं कबल तारीख. ठीक है, यानी तारीख लिखने से पहले. इन दिस वे यू कैन सी द वर्ड हियर माउंट है, इसका मतलब स्मॉल हिल है. एंड उर्दू मीनिंग इज टीला. रुइंस जो है वो हमारे पास जो है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रुइंस?
now the remaining parts of destroyed building. 45, we have Egypte surrounded by high walls to defend against enemy. और जो है इसको क्यों फोर्टिफाइड सिटीज बनाए जाते थे, क्या ताकि जो सिटीज को जो है वो क्या किया जा सके, सिक्योर किया जा सके एंड इसको स्ट्रॉन्ग किया जा सके. व्हाट इज स्टूपास? स्टूपास क्या है? बिल्डिंग इन द शेप ऑफ डोम बिल्ट एज अ प्लेस ऑफ वर्शिप फॉर बुद्धिस्ट. बुद्धिस्ट जो लोग हैं, बुद्ध मत की जो मानने वाले हैं, उनकी जो इबादतगाह होती है उसके लिए जो स्पेशल वर्ड है वो क्या है आपके स्टूपास है. मेडिटेशन का मतलब क्या होता है? थिंकिंग डीपली इन अ साइलेंस ऑफन फॉर रिलीजियस पर्पसेस, यानी मुराकबे को कहते हैं, यानी बिल्कुल नियरनेस टू द गॉड हासिल करने के लिए अल्लाह की कुर्बत. डिफरेंट मजहब में डिफरेंट तरीका है, इसी तरह हमारे भी मजहब में जो है मुराकबा हुआ है जिस जो हमें किससे क्लोज कर देता है, दैट ब्रिंग अस क्लोजर टू अल्लाह. ठीक है, देन वी हैव अ नेक्स्ट वर्ड. ये आप देख लीजिए, ये अदर वर्ड्स हैं, अदर फाइव वर्ड्स हैं. फर्स्ट लिस्ट में है कट ऑफ, व्हाट इट्स आल्सो अ फ्रेजल वर्ब एंड व्हाट इज मीनिंग डिस्कनेक्ट, उर्दू मीनिंग मुनकते करना. देन वी हैव अ नेक्स्ट वर्ड, ट्वेल्थ वर्ड इज प्रोबेबली, इट्स एन एडवर्ब एंड व्हाट इज इट मीनिंग, आप पहले भी पढ़ चुके हैं अपने फर्स्ट टर्म में, परहैप्स होता है. फिर उसके बाद हमारे पास वर्ड है एग्जिस्टेंस, उसका इट्स अ नाउन एंड व्हाट इज इट मीन्स प्रेजेंस. मनास्टिक का मतलब क्या होता है? इट्स एन एडजेक्टिव एंड वे ऑफ लिविंग ऑफ मॉन्क्स, नर्स एंड अदर लिविंग अंडर द रिलीजियस वो. ठीक है, जो जो रीतें ये नंस होती हैं, ये जो चर्चेस वगैरह में जो लोग मजहबी जो लोग रहते हैं, प्राइस्ट वगैरह जिनका जाता है, उनके रहने के तरीके को जो है वो क्या कहते हैं, मोनास्टिक कहते हैं. टेम्पल का मतलब क्या होता है? टेम्पल इट्स अ नाउन, अ प्लेस ऑफ वर्शिप, जिसको मंदिर भी कहते हैं और गिरजा भी कहते हैं. ठीक है, दीज आर ऑल हाउ मेनी वर्ड्स आर देयर ऑल टुगेदर. एज यू कैन सी, आपको बिल्कुल इसी तरह, बिकॉज यू हैव एन आइडिया, यू हैव ऑलरेडी डन इट इन योर कॉपी इन योर इन द फर्स्ट टर्म कि कैसे वर्ड्स मीनिंग करते हैं. सर, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल हैव टू मेक द टाइटल पेज एंड देन यू विल डू द वर्ड्स मीनिंग एज आई हैव डन फॉर यू. इन द सेम वे मेक द ड्रॉ द फाइव कॉलम्स, वन फॉर द सीरियल नंबर, अदर फॉर द वर्ड्स, पार्ट ऑफ स्पीच, इंग्लिश मीनिंग्स एंड उर्दू मीनिंग्स. ओके, द नेक्स्ट, व्हाट इज द नेक्स्ट वर्क फॉर यू? आपको जो है आई हैव रिटन द वर्ड सिनोनिम एंटोनिम्स हियर, द लिस्ट एंड द वर्ड्स आर ऑल टुगेदर 15 वर्ड्स हैं आपके पास. आपको यही वर्ड्स और सिनोनिम एंटोनिम्स आपको अपनी कॉपी में भी नोट डाउन करने, कॉपी डाउन दीज वर्ड्स, द लिस्ट ऑफ वर्ड्स इन योर कॉपी इन योर नोटबुक. ओके, व्हाट आर दीज वर्ड? अगेन वी हैव अ वर्ड ट्राइब एंड ट्राइब द सिनोनिम ऑफ दिस वर्ड. बट सिनोनिम्स टू मेक राइट द सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स. एक बात आपको रिकैप्चुलेट कर रही हूँ, आई एवर टेल यू कि जो है फॉर सिनोनिम एंटोनिम्स इट इज नेसेसरी कि आपका जो पार्ट ऑफ स्पीच है, जो वर्ड गिवन है उसका पार्ट ऑफ स्पीच, और सिनोनिम एंटोनिम्स जो आप लिख रहे हैं उसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए. एंड द अदर पॉइंट इज दैट कि जो है इट शुड बी ऑफ वन वर्ड. ठीक है, आपका ये जो सिनोनिम एंटोनिम है वो क्या होना चाहिए? वन वर्ड होना चाहिए, नॉट मोर देन वन वर्ड एक्सेप्ट द फ्रेजल वर्ब्स. फ्रेजल वर्ड्स आर अलाउड टू राइट, लेकिन अदरवाइज आप उसकी सिर्फ डू नॉट प्रोलॉन्ग, डू नॉट एक्सीड फ्रॉम वन वर्ड. ओके, सो ट्राइब मीन्स क्या होता है? फ्लारिश्ड एंड द एंटोनिम इज डिक्लाइन. ओके, अबेंडेंड मीन्स क्या होता है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अबेंडेंड? अबेंडेंड मीन्स होता है लीव एंड की. ओके, फोर्टिफाइड स्ट्रेंथेंड एंड वल्नरेबल. एंशियंट मीन्स होता है ओल्ड, सॉरी सिनोनिम इज ओल्ड एंड रीसेंट. आप न्यू भी लिख सकते हैं, मॉडर्न भी लिख सकते हैं. ग्रेटेस्ट एनॉर्मस, और कोई चीज़ ग्रेटेस्ट होती है, कुछ ज़्यादा होती है. एंड देन द नेक्स्ट वर्ड द एंटोनिम इज लिटन. अराइवल, अराइवल जो है आमद को कहते हैं. एडवेंट हैविंग द सेम मीनिंग आमद एंड डिपार्चर का मतलब क्या होता है? रवानगी. ओके, आपने एयरपोर्ट पे भी आपका अराइवल और डिपार्चर वो होते हैं, तो आपने वहाँ पर भी ये वर्ड देखा होगा. देन वी हैव अ नेक्स्ट वर्ड अलाउ. अलाउ मीन्स होता है इजाज़त देना. ग्रांट मीन्स भी द सेम मीनिंग, इजाज़त देना. एंड फॉरबिड मीन्स होता है मना करना. अर्लीस्ट, फर्स्ट एंड लेटेस्ट. मेजर, मेजर मीन्स क्या होता है? बड़ा एंड बिग के सेंस में भी आता है, मेन भी सेंस में आता है. कोई चीज़ मेजर चीज़ होती है और एक चीज़ होती है माइनर, माइनर होती है. देन वी हैव हाईली, हाईली इज फॉर ग्रेटली. ग्रेटली के लिए हम जो है वो वेरी भी यूज़ कर सकते हैं और स्लाइटली भी यूज़ कर सकते हैं एज एन एंटोनिम. देन वी हैव अ 11th वर्ड इज प्लान्ड. जो चीज़ प्लान्ड होती है इट मीन्स दैट ऑर्गेनाइज होती है, वो प्रिपेयर्ड होती है. एक दूसरी चीज़ क्या होती है? द एंटोनिम विल बी अनप्लान्ड. ओके, प्रॉपरली
प्रॉपरली मीन्स करेक्टली वेल करना, और एक काम हम प्रॉपरली करते हैं करेक्टली करते हैं, और एक दूसरा किस तरीके से होगा, वॉट इज द एंटोनिम फॉर दिस, इम्प्रॉपरली. ओके देन थर्ड लास्ट वर्ड इज इनफ. इनफ मीन्स होता है काफ़ी, सफिशिएंट, और एक चीज़ हमारे पास बहुत सफिशिएंट होती है, एंड द नेक्स्ट जो इसका एंटोनिम होगा वो होगा इनसफिशिएंट. देन सेकेंड लास्ट वर्ड वी हैव सर्वाइव. सर्वाइव का मतलब होता है जैसे जिंदा रहना, एग्जिस्ट करना, परसिस्ट करना, और एक चीज़ होती है इसके लिए जो नेक्स्ट जो एंटोनिम होगा वो डाई होगा. द लास्ट वर्ड वी हैव नियर. नियर का मतलब करीब होता है, एडजेसेंट का मतलब बराबर, करीब, व्हाटएवर यू वांट टू से. और एक चीज़ करीब होती है, दूसरी उसके लिए जो एंटोनिम यूज होता है वो फार और रिमोट यूज़ होता है. सो होपफुली यू हैव अंडरस्टूड. आप इन वर्ड्स को, इनकी सिलेंस को सिर्फ लर्निंग नहीं कीजिए, बल्कि जो है स्टूडेंट ट्राई टू यूज while making the sentences, while making a, while writing a composition, ये आपके लिए बड़े helpful होते हैं कि instead of repeating one word, आप उसकी जगह उसका कोई ना कोई antonym या synonym करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं. इस तरह आपके पास एक word bank आपके पास ही gather हो रहा है. Try to use, सिर्फ आप इसको learning नहीं करें बल्कि इसको अपनी composition writing में, अपने sentence making में, और जहाँ जहाँ आप अपनी जैसे कंपोज कर रहे हैं कोई चीज़ इंग्लिश में, तो आप इन वर्ड्स को यूज़ करिए. सो ये दिस इज़ अ गुड प्रैक्टिस. इसके अलावा जो है आप इससे आपकी वोकैबुलरी भी एनहांस होगी, आपकी जो है वो आपके पास स्टॉक ऑफ वर्ड्स आ जाएगा, और आपको जो है आप कॉन्फिडेंट होंगे व्हाइल यू आर स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ एनी वन. सो This is all for today. What is your homework? You will have to copy down the words meaning and synonym antonyms in your notebook. Okay, student, what is the homework? You will have to do words meaning and synonym antonyms in your notebook, and don't forget to learn these or words. Okay, आप इन words meaning को याद भी करेंगे और synonym antonyms को भी याद कीजिएगा. This is the task for today. Inshallah Taala, we will meet you in the next class. I will show you the a sample copy to you in the next class. Hopefully, you will do it. You will do your work properly. Inshallah, we will meet you in the next class. Till then, stay home. Stay safe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.